तो कुछ इस तरीके का बॉक्स आपको यहाँ पे बोल्ट ऑडियो की तरफ से Z40 Pro का देखने को मिल जाता है। कुछ इस तरीके की TWS होने वाले हमें यहाँ पे स्लाइड ओवर बॉक्स जो है वो मिलता है। एंड अनबॉक्सिंग एक्सपीरियंस की बात करूँ तो बहुत मिनिमलिस्टिक एक्सपीरियंस है। बट ओके, सो ये है इसका फुल वॉल्यूम। एंड टू बी रियली ऑनेस्ट, अगर आप 10 बाय 12 के कमरे के अंदर है, घर के 2 बंदे 3 बंदे देख रहे हैं, तो वॉल्यूम सफिशियंट है आपको यहाँ पे मिल रही। बट आई वुड हाईली रिकमेंड कि अगर आप इसके साथ लाइक साउंड बार या स्पीकर्स का इस्तेमाल करते हैं तो आप एक्चुअल मजा जो है वो यहाँ पे इस प्रोजेक्टर के साथ जो है वो ले पाएंगे।